यहाँ पर हमारे लिए सबसे बड़ा सबक है कि जब हम कहीं पर बैठे हों मदरसा में या कहीं पे बयान इस तरह का चल जाए कि यार आपको रब तला ने अता फरमाई है तीन चार बच्चे गए वहाँ पर तो एक ही था और एक भी इस तरह छोड़ के जा रहे हैं रब तला की रज़ा पे राज़ी हैं अगर दो तीन बच्चे हों और कारी साहब कह दें अलामत साहब कह दें कि यार एक बच्चा दीन के नाम पर वक़ कर दो तो सबसे पहला सवाल जहन में आता है कि बच्चा खाएगा कहाँ से सबसे पहला सवाल है हकीकत बात है और फिर वो बच्चे के जहन में भी आता है कि मैं कहाँ से खाऊंगा? क्योंकि हमने दौरे हाजिर में मम्बर रसूल पर बैठने वाले की इज़्ज़त को दो टके का कर दिया ये हमने किया हुई नहीं है व मंतशा वतु तो मंतशा ये महराब मिंबर के वारिस जो होते गए, इनकी इज्जत कम करना ये लोगों का काम नहीं है इनकी इज्जत वो करते हैं वो जानते हैं जो खुद इज्जत वाले होते हैं जो इलम वाले होते हैं और यकीन जानिए यकीन जानिए हम भी उस सफ़ में शामिल हैं जहाँ तक मेरा ख़्याल है इस दौर में जहाँ नफसा नफसी का आलम हो गया है हर दूसरा बंदा परेशान है लेकिन रब तला अपने खादमीन को जो रब तला के घर की खिदमत करते हैं दीन मुहमदी की खिदमत करते हैं मेरा ये ख्याल है कि इस दुनिया में सबसे अच्छा खाना जो है ना वही खाते हैं और ऐसा ऐसा भी खा रहे होते हैं कि लोगों को वो मैसर भी नहीं होता क्यों तो रब के रास्ते में जो बंदा चल रहा उसको कोई परेशानी हो सकती है बज़ाहिर मुश्किल होती है क्योंकि रब तला के रास्ते पे चलना हर बंदे का काम नहीं है बहुत सारे बंदे लड़खड़ा जाते हैं, बहुत सारे बंदे ये रास्ता छोड़ जाते हैं लेकिन ये हमारे लिए ये भी बहुत बड़ा सबक है कि जब रब तला के रास्ते पर कोई चीज़ दोगे ना तो रब तला उसको ज़ाय नहीं फरमाएगा हमारे लिए सिर्फ़ कुर्बानी ही सुन्नत नहीं है और भी काफ़ी सारी चीज़ें जो हमारे लिए सुन्नत है जो हमारे लिए दर्स है जो हमारे लिए सबक है जिन पर हमने अमल करना है